नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल स्मार्ट मेडिकल सपोर्ट में। मैं कौशल कुमार। दोस्तों, काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि सर कोई सर्दी जुकाम खांसी से रिलेटेड कोई दवा बताइए जो कारगर हो। तो दोस्तों, आज हम ऐसे मेडिसिन आपको लेकर आए हैं जिसका नाम है मोन्टेरेलसी। तो दोस्तों, आपको इसको यूज कैसे करना है। आपको जो बच्चे छोटे हैं उनको तो आधा टैबलेट यूज करना है, और जो बड़े हैं उनको तो एक टैबलेट यूज करना है। और दोस्तों, इसको खाना खाने के 1 घंटे पहले आप गुनगुने पानी को इसका सेवन कर सकते हैं। इसकी सावधानियों की बात करें दोस्तों, तो अगर जिनको कोई बीमारी है और दवा चल रही है तो उनको इसका सेवन नहीं करना है। देख लीजिए दोस्तों, स्क्रीनशॉट के माध्यम से यही वह दवा है। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।